हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आपके भी इन्फिनिक्स फ़ोन में किसी पे आप बात कर रहे हैं तो सामने वाले का आवाज़ ही नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे आप अपने इन्फिनिक्स फ़ोन से। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको इन्फिनिक्स सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लेना है। एक ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप लिस्ट या फिर मैनेज ऐप्स का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपको तीनों कोई एक ऑप्शन देखने को मिलता होगा, तो तीनों में से किसी एक पे क्लिक कर लीजिएगा। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लेना है कॉल ऐप को, मतलब आपको डायलर ऐप को यहाँ पे ढूंढ लेना है। जिससे भी आप कॉल करते हैं उस ऐप को यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरा यहाँ पे अभी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ी देर ढूंढ लेता हूँ पहले। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरा फ़ोन ऐप यहाँ पे देखने को मिल गया। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको फोर्स स्टॉप कर देना है। देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। उसका फ्रेंड्स एक ऑप्शन और देखने को मिल जाएगा, स्टोरेज एंड कैचेस का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको पहले तो क्लियर कैचेस कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर ऑल डाटा मिलता होगा। तो इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना काम कर दीजिएगा आपका। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको पूरा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, एक काम और कर लीजिएगा। आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको रीस्टार्ट या फिर रीबूट का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर देना है। इतना करने से क्या होगा फ्रेंड्स, आपके फ़ोन पे कॉल पे किसी की भी आवाज़ नहीं आती थी, तो अब आपका आना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।